आजकल बारिशों का मौसम है, समोसे पकोड़े छोड़ें, सिर्फ 5 मिनट में थोड़े सामान में प्लेट भरकर स्नैक्स बनाकर तैयार करें। उबले हुए आलू हैं, इनको मैश कर लेंगे। हरा धनिया, हरी मिर्ची, कुटी हुई लाल मिर्च, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, नमक डाल देंगे। 1 कप मैदा डालकर इसको आटे की तरह गूंद लेंगे। इतनी देर में आप जल्दी से एक वीडियो पर प्यारा सा कमेंट कर दें। 4 बड़े साइज के पेड़े बना लेंगे। कॉर्नफ्लोर के अंदर ऑयल डालकर इसको मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर तमाम पेड़ों के ऊपर मैदा लगाकर चारों रोटियां इसकी बेल लेंगे। अब एक रोटी के ऊपर ये लगा देंगे कॉर्नफ्लोर और ऑयल वाली स्लरी। इस तरह से लगाने के बाद इसके ऊपर दूसरी रोटी रख देंगे और तो दूसरी रोटी के ऊपर भी इस तरह से ये लगा देंगे। 4 रोटियां इस तरह से रखने के बाद अब इसके ऊपर मैदा हल्का सा डस्ट कर लेंगे और एक साइड से इस तरह से फोल्ड करेंगे। इसकी दूसरी साइड इस तरह से फोल्ड करने के बाद छुरी की मदद से इस तरह से स्ट्रिप्स में इसको काट लेंगे। अब ऑयल में डालकर फ्राई कर लेंगे। अच्छा सा गोल्डन क्रिस्पी कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। बहुत ही क्रिस्पी मज़ेदार से सिर्फ 5 मिनट में स्नैक्स बनकर तैयार।